नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्वरूप। आप देख गैजेट लवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे इंटेक्स का एक पावर बैंक जो कि है 11,000 mAh का। दोस्तों आप लोग ये वीडियो पूरा देखिए क्योंकि हम लोग इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करेंगे, उसके साथ रिव्यू भी करेंगे। तो बिना कोई टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। गैजेट लवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे इंटेक्स का एक पावर बैंक जो कि है 11,000 mAh का। दोस्तों जैसा आप लोग देख सकते हैं इधर भी बॉक्स में भी लिखा हुआ है 11,000 mAh का, और काफी अच्छा बॉक्स दिख रहा है और पावर बैंक भी काफी अच्छा है। और दोस्तों ये मैंने 700 रुपए में खरीदा है अमेज़न से। हर बार की तरह मैं लिंक जो है दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग उधर जाके खरीद सकते हैं। दोस्तों ये पावर बैंक मोबाइल फोन को चार्ज कर सकते हैं, MP4 प्लेयर्स को, MP3 प्लेयर्स को ये पावर बैंक चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों जैसा आप लोग देख सकते हैं ये है पावर बैंक का कुछ यूनिक क्या बोलूं मॉडल नंबर। तो काफी यूनिक मॉडल नंबर है। तो अब बढ़ते पीछे। दोस्तों बॉक्स के पीछे आप लोगों को कुछ स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगा। दोस्तों इसका जो इनपुट है 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर है, और उसको दोस्तों इसका जो आउटपुट है 3 USB पोर्ट है। एक है 5 वोल्ट 1 एम्पियर और दो है 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर। दोस्तों ऑब्वियसली 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर जल्दी चार्ज होगा और 5 वोल्ट 1 एम्पियर स्लो चार्ज होगा। और दोस्तों इसका जो नेट वेट है 280 ग्राम है, और ये काफी कॉम्पैक्ट पावर बैंक आप लोग कह सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही छोटा पावर बैंक है। और दोस्तों इसमें कंटेंट आप लोगों को मिलेगा मोबाइल चार्जर, माइक्रो USB केबल और यूजर मैनुअल। दोस्तों चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं बिना कोई देरी के। तो चलो बॉक्स को ओपन करते हैं। ओके दोस्तों जैसा लोग देख सकते हैं ये है पावर बैंक। और दोस्तों कोई भी हम लोग को यूजर मैनुअल नहीं मिला है इस पावर बैंक के साथ, तो कोई एक यूजर मैनुअल मिलेगा। तो दोस्तों ये है बॉक्स को साइड रखते हैं। और दोस्तों ये है हम लोग का असली पावर बैंक। उसके साथ हम लोग को एक मिला है USB केबल चार्ज करने के लिए। तो आप लोग ये चार्ज कर सकते हैं। और तो मेरे पास लेनोवो K-Phone Note है, और लेनोवो K-Phone Note का एक 3300 mAh का बैटरी। और दोस्तों ये पावर बैंक पूरा 0% से 4 बार उसको मेरा मोबाइल फुल चार्ज कर दिया है। तो दोस्तों इधर है 3 USB आउटपुट, एक है 5 वोल्ट 1 एम्पियर और दो है 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर। तो जैसे आप लोग देख सकते हैं फर्स्ट और सेकंड 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर, और जो लास्ट है वो है 5 वोल्ट 1 एम्पियर। और दोस्तों ये है एक माइक्रो USB पोर्ट और पावर बैंक को चार्जिंग करने के लिए, और ये भी है 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर। तो एक दोस्तों इसके साथ आप लोगों को एक LED टॉर्च भी मिलेगा। तो लेकिन दोस्तों उसका जो पावर है LED टॉर्च का वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। दोस्तों जैसा आप लोग देख सकते हैं मेरे पास है Redmi 4A। अगर आप लोग ये Redmi 4A का अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं, मैं आई बटन पर लिंक दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उधर जाके आप लोग इसका अनबॉक्सिंग देख सकते हैं। दोस्तों जैसे आप लोग देख सकते हैं ये Redmi 4 चार्ज हो रहा है इस पावर बैंक के साथ, और ये ऑटोमेटिकली मतलब ऑन होगा, ये ऑटोमेटिकली बंद होगा। और उससे अगर आप लोग ये पावर बटन को 2 बार प्रेस करेंगे तो टॉर्च चालू हो जाएगा, और एक बार प्रेस करेंगे तो टॉर्च बंद भी हो जाएगा। तो ये काफी आसान सा है और काफी कॉम्पैक्ट है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा है पावर बैंक। तो अगर आप लोग ये पावर बैंक खरीदना चाहते हैं तो आप लोग खरीद सकते हैं। अगर आप लोगों को ये पसंद नहीं है मत खरीदे, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलिए। तो तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।